जय जगन्नाथ मु कृष्ण आपण मान को स्वागत करछि मो यूट्यूब चैनल को कृष्णा कुमारी दास। तो आज है 28 डिसेम्बर मंगलवार आउ आज आम आम छात उपर गोटे छोटिया बनफायर पार्टी अरेंज करछु। तो समस्ते माने भौणी आउ दीदी माने मिसी माने आम समस्त भौणी आउ मौसी झील भौणी समस्ते आउ से माने वर्ष केवल थरे आसंती आउ सेमिति किछि टाइम मिलेनी फैमिली टाइम स्पेंड करिया पई आसंती आउ बहुत शीघ्र पळांती। तो आज कहार किछि काम नथिला आउ हठात मो माइंड रे भी काली राति रे आसिला तो सेति पई आमे हठात उपरे सब प्लान कलु। तो जहाँ जमती मिली आम सब से ही सब जुगाड़ लगे दबा आउ हठात जेहेतु हठात प्लान है तो माने कल रात तो किसी मार्केटिंग करी हेलानी। तो आज है लास्ट मंगलवार आउ सब तो घरे थिला किंतु केवल गोटे दुईटा जिनस मिललानी। तो इट्स ओके किसी प्रॉब्लम नहीं घरे ही फैमिली सब तो चली माने आमे चले नबा आउ बनफायर माने सेमिति पूरा जमती बनफायर पार्टी हुए पूरा परफेक्ट वे सेमती तो अरेंज आमे करि परिबानी एते कम टाइम भितर किंतु आमे जुगाड़ लगाई निहाती बनफायर पार्टी तो फील नहीं पारिबा आराम से। तो मु आपन को कौन आम कौन कलु कौन नहीं मु सियर आपण मानक वीडियो रे शेयर करी आपण माने वीडियोटी आगो को देखंतु आपन को निहाती भल लागिवो। मोर आजिर मेन्यू जहाँ माने सब स्नैक्स आइटम आउ मु से सब रेडी करी। तो आपण मानक रेडी कला बेले मु आपण मानक देखौची। तो आज मेन्यू रे पनीर टिक्का अच्छी आउ पनीर टिक्का पाई मु पनीर को फर्स्ट मैरिनेट करदेवी कहीं पनीर मैरिनेट होगी रही टिके टाइम लगे। आउ एठी पनीर को मैरिनेट करने पूर्व मु प्रेसर रे मटर को सिझेवाई बसईदेवी कहीं आमर पापड़ी चाट अच्छी आउ मु घुगनी बनैबी तो से मटर को बसईदेवी सिझेवाई। तो मटर सिझा भितर मुझे पनीर आउ कैप्सिकम प्याज को काटी नहीं आउ पकोड़ी बनैयापाई मुझे प्याज को मध्य काटी नहीं आउ पकोड़ी पर छणा हम गरम गरम आउ से भितर मुझे पनीर प्याज कैप्सिकम को मैरिनेट कर रख देछि आउ मु या को आधा घंटा रु 45 मिनट एमती छाड़देवी। सेपटे मटर घुगनी होगापाई सब बसी एवं मटर पकेबी बस तापर घुगनी रेडी हो मु चाउमिन टा बनै नेबी। तो या भितर मु घुगनी भी रेडी कर देछि पापड़ी चाट पाई आउ एठी मु नूडल्स भी बनै नहीं तापरे मु एठी पनीर प्याज कैप्सिकम सब एकाथरे फ्राई करने भी पनीर टिक्का पाई। तापरे लास्ट टाइम मु टिके स्मोक दे देबी स्मोकी फ्लेवर पाई पनीर टिक्का रे। तापरे मु एठी स्मोक दे दउची पनीर टिक्का रे माने प्याज कैप्सिकम आउ पनीर को भाजी नहीं सारी गोटे जगह रखी दे मोटी स्मोक दे दउची बढ़िया स्मोकी फ्लेवर आस्थाय। तापर ये देखी नियंतु मु छात उपरे बनफायर पार्टी पे मु सब जल्दी जल्दी भितर जहाँ जमती अरेंज करने कथा करनी आउ मझे मुझे व्यस्त हो गली आउ कि एते वीडियो शूट कर पार्ली तो मुझे भितर सब अरेंज करनी जहाँ जमती जुगाड़ कर पार्ली केमती कहे आउ तापर ये पार्टी स्टार्ट हो देखु समस्ते आसी भी जाइछंती। ये सब अरेंजमेंट हो सारी और समस्ते आसी पहुँची होती आउ छुआ मैंने सब आसिकी उपरे अच्छा आउ तले सब दीदी मैंने अच्छा आसबे आउ टिके पर आउ एठी आम एमती सजासजी कर देखी बैकफायर कर बैक कैमेरा रे। तापर ये आम समस्ते बहुत माने मजा मस्ती कलु आउ खाइबा सब बहुत बढ़िया होता बोली समस्ते कहले आउ आमर तो आज मेन्यू रे थिला बोधे मु कही ना नहीं के जाने मु भूली जाऊँ तो आउ थे कहीदे आमर मेन्यू रे थिला आज चाउमिन माने चिली गार्लिक नूडल्स टाइप करी आउ पनीर टिक्का आउ तापर थिला पापड़ी चाट आउ कौन सिझा बादाम आउ कौन करी पकोड़ी करी आउ समस्ते ये अच्छा देखु आउ समस्ते बहुत मजा करते छुआ मैंने तो बहुत मजा कर स्पेशली आउ बहुत बढ़िया लगिला एमती आम फास्ट टाइम आम फैमिली सब मिसिकी बनफायर पार्टी करूँ आउ आगु केबे एमती आमको टाइम मिल नाला तो बहुत बढ़िया फैमिली टाइम आम स्पेंड कलु आउ बहुत बढ़िया एंजॉय है सब आ मुझे साउंड म्यूट करने पड़ा कहीं से मैंने गीत बजे देते तो कॉपीराइट स्ट्राइक आसजिव काले कौन। ये हला निखिल ये हला रुहान रूही कान्हा कुआडे गला कान्हा एडी सुई पड़ची कान्हा हाय से हाय
हाय दीदी हाय सुदी भाई हाय निखिल हाय हाय मते देखा गलानी देखा मोर हाथ का खाली देखा होजी हाय करो हाय बबली हाय अब नहीं साइलेंट बोल दो रोई जा बाहर जो जे भूत मो पई लास्ट बंची पनीर एतिकी गुटे पनीर तापर ये देखो छुआ मैंने डांस करचंती पूरा एंजॉय मूड रे छुआ मैंने थिले आउ छुआ मैंने ही बेसी एंजॉय करचंती एटा मते सबुठु बहुत भल लागिला आउ समस्त आमे भी समस्त बहुत एंजॉय करलु किंतु छुआ मैंने स्पेशली बहुत एंजॉय करले आउ हमर भी बहुत बढ़िया फैमिली टाइम स्पेंड हैला आउ समस्त गीत गाउचंती डांस करचंती आउ बहुत बढ़िया लागिला आउ माने आमे आउ थरे नेक्स्ट आउ थरे एमती समस्त कहउचंती आउ थरे बनफायर पार्टी करिवो आउ थरे केबे गोटे तो देखा जो केबे होची किंतु आज बहुत बढ़िया मजा लागिला बहुत ही एंजॉय करलु हमें तो एबे राती हेलानी 10टा आउ आमर बनफायर पार्टी सरी होची किंतु आमे गप करछु एठी सब बसिकी आउ आमे सब खाई सारलुनी आउ एठी बबली बसिची एठी कान्हा सेपटे बसिची एठी दीदी बसचंती एठी रुही भी अछि रुही से हाय ना मु कहि परबेनी वेरी गुड तो आम ए टिके समय कथबार्ता है कि आम दीदी मैंने सब घर को पलैबे आउ बहुत लेट नाइट भी है छुआ मैंने सब सोवा टाइम भी हो गलानी पुणी काली समस्त काम अच्छे तो आज तो बहुत एंजॉय कलु आपण मन केमती लागला आपण माने निहाती जणेबे आज तो एतिकी थिला देखा पुणी नेक्स्ट वीडियो रे आउ जदि आपण माननको वीडियो भल लगी तो प्लीज लाइक करंतु शेयर करंतु सब्सक्राइब करंतु तो एति आज एतिकी बाय बाय गुड नाइट